Good morning, class 4th. Today we will start chapter 8, The Old Horse Dobbin. First we read the poem. The old horse Dobbin, out at grass, turns his tail to the winds that pass, stares at the white road winding down through the dwindling fields to the distant town. He hears in the distance a snip snap trot, sees his master, a small dark dot, riding away on the smart new mare that came last month from Pulborough Fair, and Dobbin remembers, as horses may, how often he trotted that ringing way. His coat is ragged and blown awry. He drops his head and he knows not why. Something has happened, something is gone, the world is changing, his work is done. His old heart aches with heavier load. He stands and wonders and stares at the road. ये जो पोयम है ये एक ओल्ड हॉर्स के बारे में है. ये जो हॉर्स है वो ओल्ड हो चुका है, बूढ़ा हो चुका है और उसका नाम डॉबिन है. उसका जो मास्टर है उसको रिप्लेस करके, मतलब उसकी जगह पर एक न्यू हॉर्स लेकर आता है. और डॉबिन को ये पता है, ओल्ड हॉर्स डॉबिन को ये पता है कि उसकी सर्विस की अब किसी को कोई ज़रूरत नहीं है. और डॉबिन अपने पुराने अच्छे दिनों को याद करता है जब वो यंग था और उसको इधर उधर घास चरने के लिए ले जाया जाता था. उसका मास्टर उसकी बहुत केयर करता था जब वो यंग था और उसको लॉन्ग राइड पर लेकर जाता था. लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, हॉर्स ओल्ड होता गया, यानी घोड़ा बूढ़ा होता चला गया और उसके मास्टर को उसकी कोई फिक्र नहीं थी और उसकी जगह पर वो एक न्यू हॉर्स लेकर आया था. द ओल्ड हॉर्स डॉबिन आउट एट ग्रास. जो ओल्ड हॉर्स डॉबिन है वो घास चर रहा है. टर्न्स हिज टेल टू द विंड्स दैट पास. जिस जिस दिशा में हवा बहती है वो उस दिशा में अपनी टेल को टर्न करता है. स्टेयर्स एट द वाइट रोड विंडिंग डाउन. और वो वाइट रोड पर टकटकी लगाकर देख रहा है. थ्रू द ड्विंडलिंग फील्ड्स टू द डिस्टेंट टाउन. जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, फील्ड ड्विंडलिंग मतलब सिकुड़ती चली जाती है, मतलब फील्ड छोटी छोटी दिखाई देने लगती है, जो रास्ता है वो और छोटा नजर आता है. ही हियर्स इन द डिस्टेंस स्निप स्नैप ट्रॉट. और वो इस डिस्टेंस में एक स्निप स्नैप ट्रॉट सुनता है, मतलब घोड़े की चाल की आवाज़ सुनता है. सीज हिज मास्टर ए स्मॉल डार्क डॉट. और इतनी दूरी से उसको उसका मास्टर केवल एक डॉट की तरह से, डार्क डॉट की तरह से दिखाई दे रहा है. राइडिंग अवे ऑन द स्मार्ट न्यू मेयर. और वो न्यू मेयर पर राइड कर रहा है. दैट केम लास्ट मंथ, जो कि पिछले महीने वो लेकर आया था फ्रॉम पुलबरो फेयर से. पुलबरो फेयर जो है वो एक ऐसा फेयर है जिसमें हॉर्सेस मिलते हैं और बहुत सारा सामान लोग खरीद सकते हैं. एंड डॉबिन रिमेंबर्स. और डॉबिन को याद है, एज हॉर्सेस में ही हाउ ऑफन ही ट्रॉटेड दैट रिंगिंग अवे. वो अपने पुराने दिनों को ये याद कर रहा है कि वो कैसे ट्रॉटेड, मतलब बहुत तेज चाल से चलकर जाता था. हिज कोट इज रेग्ड. लेकिन अब जब वो बूढ़ा हो गया है तो उसकी जो खाल है वो जगह जगह से खराब हो गई है. एंड ब्लोन एवरी ही ड्रॉप्स हिज हेड. और जो उसका हेड है और हिज कोट इज रेग्ड एंड ब्लोन एवरी. उसका जो खाल है, कोट यहाँ पर उसकी स्किन से है, मतलब रेग्ड मतलब घिसी घिसी हो गई है, रैशेज हो गए हैं. एंड ब्लोन एवरी. और वो अब नहीं उतना अच्छा चल पाता है. ही ड्रॉप्स हिज हेड. वो अपने गर्दन को एक तरफ झटक देता है. एंड ही नोज नॉट वाई. और उसको नहीं पता कि क्यों. समथिंग हैज हैपेंड. कुछ तो हो रहा है. समथिंग इज गोन. और कुछ होने जा रहा है. द वर्ल्ड इज चेंजिंग. समय बदलता जा रहा है. हिज वर्क इज डन. उसका काम पूरा हो चुका है. मतलब यहाँ पर इन लाइनों से ये मतलब है कि वो बूढ़ा हो चुका है और उसके काम की, उसकी सर्विस की अब उसके मास्टर को ज़रूरत नहीं है. हिज ओल्ड हार्ट एचेज विद हैवियर लोड. और ये सारी बातें सोचकर उसका जो दिल है वो बहुत दुख रहा है इन सब बातों के बोझ से. ही स्टैंड्स एंड वंडर्स एंड स्टेयर्स एट द रोड. वो वहाँ पर खड़ा है और रोड को टकटकी लगाकर देख रहा है आश्चर्य के साथ. दैट्स ऑल फॉर टुडे. आपको ये पोएम लर्न करनी है, रीड करनी है और हार्ड वर्ड्स भी लर्न करने हैं.